हेलो फ्रेंड्स, होप यू ऑल आर वेल। आशा है आप सभी जो है घर में ठीक है। सो फ्रेंड्स, टुडे वी विल डू सम क्वेश्चंस फ्रॉम एक्सरसाइज 5.3, दैट इज क्वेश्चन नंबर 10, 11 एंड 14। फ्रेंड्स, बिफोर दैट, इन प्रीवियस क्लास आई हैव गिवन सम क्वेश्चंस। हम पिछला जो कक्षा में जो है हम जो भी हुआ था उसमें जो है मैंने कुछ प्रश्न दिए थे और उस प्रश्न का उत्तर जो है सॉल्यूशन जो है आपका स्क्रीन में दिया हुआ है। प्लीज चेक योर आंसर्स प्रॉपरली। हियर इट इज इन योर स्क्रीन ऑफ होमवर्क क्वेश्चंस, प्लीज सी हियर। ओके फ्रेंड्स, तो वी विल गो टुवर्ड्स द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 10 ऑफ 5.3। ओके फ्रेंड्स, लेट्स मूव। दैट इज इन योर स्क्रीन, सी देयर प्लीज। क्वेश्चन नंबर 10, देयर आर टू क्वेश्चंस, 1 एंड 2। वी विल डू क्वेश्चन नंबर 1, देन यू कैन डू इजिली क्वेश्चन नंबर 2। ओके फ्रेंड्स, नाउ लेट अस रीड फर्स्ट। Show that A1, A2, dot, dot, AN, dot, dot, form an AP, where AN is defined as below. One number, AN equal to 3 plus 4N, and two, question number 2, AN equal to 9 minus 5N. Okay? Also find the sum of the first 15 terms in each case. There are two cases, see there. Friends, in the May, दर्शाए कि A1, A2, dot, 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 AN, dot, dot से एक AP बनती है। यदि AN नीचे दिए गए अनुसार परिभाषित है तो दो क्वेश्चन यहां पर दिया हुआ है, AN इक्वल टू 3 प्लस 4N और दूसरा जो है AN इक्वल टू 9 माइनस 5N। साथ ही प्रत्येक स्थिति में प्रथम 15 पदों का योग ज्ञात कीजिए। तो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं। गिवन, व्हाट इज गिवन हियर? नंबर 1, An equal to 3 plus 4N. Okay. An equal to 3 plus 4N. Okay, friends. Now, substitute, we have to make it an AP. Isko AP hum log banayenge. Substitute N equal to 1, 2, 3, dot, dot. Substituting N equal to 1, 2, 3, dot, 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 N. इन्हीं में N equal to 1, 2, 3, dot, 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 N रखने पर ओके मित्रों, now put N equal N in place of N, we'll put 1. When, we'll write here, N, when N equal to 1, comma, okay. Now, A1. That is A1 equal to 3 plus 4 into 1. That is 3 plus 4 into 4. That is 7. Now A1 equal to 7. Okay, friends? Write like this. Now putting N equal to 2. Now A2. A2 हमें क्या प्राप्त होगा? 3. Yes, 3. 4 into 2. That is 3 plus 8 equal to 11. That is 8 equal to 11. Now putting N equal to 3. Jab likhenge hum log, hindi mein A3 equal to 3 plus 4 into 3. That is 3 plus 12 equal to 15. Then A3 equal to 15. Okay. This is the question. They asked, what is here? See, we got the sequence. Now we can write, we have the sequence, not the AP. This is the sequence. Sequence ko hindi mein sarani bolte hain. Hame sarani mila hai. Now we got the sequence. Okay. What is the sequence here? Yes. Sequence 7, 11, 15, dot, dot, dot. Now we will check, is it AP or not? So now, D equal to, what is D? A2 minus A1. ये समांतर श्रेणी है कि नहीं है, हम सार्वंतर हम लोग निकालेंगे. A2 minus A1, that is, what is here A2 minus A1? That is 11 minus 7 equal to 4. और एक D निकालेंगे, D equal to A3 minus A2, that is 15 minus 11, that is 4. In both cases, D is same, okay? दोनों केस में जो है सार्वंतर समान है, देयरफॉर इट इज एन एपी। देयरफॉर द सीक्वेंस इट इज
इट इज एन एपी, यह एक समांतर श्रेणी है, यह एक समांतर श्रेणी है। देयरफॉर एपी इक्वल टू 7, 4, 11 डॉट डॉट डॉट। ओके, तो एपी हमको मिल गया है। एपी से हमको क्या मिलेगा? नाउ वी विल गेट ए इक्वल टू 7 एंड डी इक्वल टू व्हाट इज देयर 4, डी इक्वल टू 4। नाउ हियर आल्सो गिवन एन इक्वल टू 15, इट इज गिवन। सो वी पुट दिस ऑल वैल्यूज इन SN, वी नो दैट SN इक्वल टू n by 2 2a plus n minus 1 into d। ओके फ्रेंड्स, देखिए कितना इजी, वेरी इजी क्वेश्चन। तो यहां पर हम लोग रख देंगे 15 by 2। ओके, नाउ 2 into a means व्हाट इज here 7, 7 plus n minus 1 15 minus 1 into d means 4। ओके, नाउ 15 by 2 14, 14 plus 14 into 4, 15 by 2, 14 plus 56, 4 4 16 1, 5, now 15 by 2, that is, what is here, 70, now 15, 2, 35, 35 into, 15 into 35, yes, 15 into 35, you will get 525. After multiplication, okay? Hence, you can write answer. Now, let us see once again this question. दिया हुआ है question में, हम लोग यहाँ से given लिख लेंगे. Question number 1, an equal to 3 plus 4n. Substitute n equal to 1, 2, 3, इंदी में रखने पर, यहाँ से लिखेंगे इंदी में, n equal to 1, 2, 3, equal to रखने पर. तो n का स्थान पर जो है, हम 1 रखे हैं. In place of n, we put 1. We get 7 and n equal to 2, we get 11, n equal to 3 and 15. We have the sequence, not an AP. We have to check whether it is AP or not. Ye samantra sreni hai ki nahi hai, humko pata karna hai, ye sarani mila hai humko. Isliye hum log sarvantar nikalenge. We will find out the common difference. Okay, there are two common difference, same. Therefore, it is AP. यह एक समांतर श्रेणी है. AP हमको मिल गया है 7, 4, 11, 15. Okay. D. A in place of A, you can write 7. In place of D, you will get 4. Put this value. Or also given n equal to 15. Okay. Therefore, put the, all the values here. After calculation, we will get 525. So, it's a very easy question, you can do. And second question, you can try your own way. And you can do it in the same A process. Mein. Okay, friends, you can do the second question in the same process, whatever you have done here. Okay, okay friends, let us move towards the question number 11. Okay, in English, here it is in your screen. If the sum of first n terms of an AP is 4n minus n square, then what is the first term, that is in bracket S1 is given there, what is sum of the first two terms, what is the second term, similarly find the third, 10th and nth term. Okay, in Hindi, yadi kisi AP ke pratham n padon ka yog 4n minus n square hai, to iska pratham pad अर्थात S1 क्या है, प्रथम तो दो पदों का योग क्या है, दूसरा पद क्या है, इसी प्रकार तीसरे दसवें और यनवे पद ज्ञात कीजिए। सो फ्रेंड्स, देर आर लॉट ऑफ क्वेश्चन हियर, सी केयरफुली, इट्स अ वेरी इजी क्वेश्चन, इट्स अ वेरी वेरी इजी क्वेश्चन इफ यू कंसंट्रेट योर माइंड हियर। ओके, प्लीज आप लोग ध्यान से सुनिएगा, मैं कराता हूं और देखिएगा। गिवन, सबसे पहले गिवन दिया है, what is given here, SN equal to 4N minus N square, SN equal to 4N minus N square,
ओके. नाउ दे आस्क्ड, व्हाट दे आस्क्ड, यस वन इक्वल टू क्वेश्चन मार्क. ओके, सेकेंड टर्म दे आस्क, सेकेंड टर्म इन ब्रैकेट एस टू माइनस एस वन यू कैन राइट, दिस इज क्वेश्चन मार्क. ओके, थर्ड टर्म यू कैन राइट लाइक दिस ऑल्सो. तीसरा पद एस थ्री माइनस एस टू इक्वल टू क्वेश्चन मार्क. नाउ व्हाट इज द आस्क, टेंथ टर्म, सी टेंथ टर्म, एस टेन माइनस एस नाइन इक्वल टू क्वेश्चन मार्क. नाउ सी देयर, दे ऑल्सो आस्क्ड एंथ टर्म ऑल्सो, एंथ टर्म, व्हाट इज एंथ टर्म, एनवा पद एस एन माइनस वन इक्वल टू क्वेश्चन मार्क. सी हाउ मेनी क्वेश्चंस, एस वन दे आस्क्ड, ओके, एंड व्हाट इज द सम ऑफ द फर्स्ट टू टर्म्स, एस टू दे आस्क्ड, ओके, एस वन एस टू एंड दीज आर क्वेश्चंस. नाउ वी विल अनलॉक द ईच क्वेश्चन बाय डूइंग दिस क्वेश्चन. ओके, व्हाट आर गिवन हियर, यहां पर जो दिया हुआ है उसके हिसाब से हम लोग पढ़ेंगे. ये दिया है दूसरा पद, तीसरा पद, दसवां पद और यनवा पद. यहां पर एस वन और एस टू भी पूछा हुआ है, ठीक है, वहां पर दिया हुआ है हिंदी में कि किसी एपी के पदों का अगर इतना है तो इसका प्रथम पद क्या है, ठीक है, प्रथम पद, प्रथम दो पदों का योग क्या है, ये सारा प्रश्न जो है उन्होंने पूछा है, ठीक है. तो वी नो दैट, व्हाट वी नो दैट, एस एन इक्वल टू फोर एन माइनस एन स्क्वायर. नाउ पुटिंग सिंपली राइट हियर, पुटिंग एन इक्वल टू वन वी गेट एस वन इक्वल टू फोर इंटू वन माइनस वन स्क्वायर, दैट इज फोर वन जा फोर माइनस वन वन जा वन, दैट इज थ्री. एस वन वी गेट थ्री. ओके, नाउ दिस इज अनलॉक्ड, यह हम लोग सॉल्व कर लिया, ठीक है. नाउ वी विल पुटिंग एन इक्वल टू टू, हिंदी में एन इक्वल टू टू रखने पर, तो एन का जगह टू रख दीजिए, एस टू फोर टू माइनस टू का स्क्वायर इक्वल टू, दैट इज फोर टू जा एट माइनस फोर, दैट इज फोर. ओके फ्रेंड्स, नाउ दे आस्क्ड, दिस इज ऑल्सो वी अनलॉक्ड फोर, एस वन वी गॉट थ्री, वी कैन राइट एस वन इक्वल टू थ्री इन बॉक्स एंड एस टू इक्वल टू फोर इन बॉक्स. ओके, नाउ लेट अस प्रोसीड टुवर्ड्स द सेकेंड टर्म, दूसरा पद. सेकेंड टर्म व्हाट इज हियर, दूसरा पद, हिंदी में लिख देते हैं कभी कभी दूसरा पद, सेकेंड टर्म इक्वल टू एस टू माइनस एस वन, सेकेंड टर्म इक्वल टू एस टू माइनस एस वन, एस टू यू गॉट फोर, फोर माइनस थ्री, एस वन थ्री, फोर माइनस थ्री दैट इज वन, दूसरा पद भी मिल गया, सेकेंड टर्म वी गॉट अनलॉक्ड, थ्री क्वेश्चन सॉल्व, देर आर सिक्स क्वेश्चन. ओके फ्रेंड्स, तो दूसरा पद हमको मिल गया है, सेकेंड टर्म क्या मिल गया, वन मिल गया. नाउ पुटिंग वंस अगेन, पुटिंग एन इक्वल टू थ्री, पुटिंग एन इक्वल टू थ्री, नाउ वी गेट एस थ्री इक्वल टू व्हाट इज हियर, फोर इंटू थ्री माइनस थ्री स्क्वायर. ओके, नाउ हियर फोर थ्री जे ट्वेल्व माइनस नाइन, दैट इज थ्री, एस थ्री वी गेट थ्री. नाउ एस थ्री दे इन टास्क एस थ्री, बट वी हैव टू कैलकुलेट एस थ्री फॉर थर्ड टर्म, तीसरे पद के लिए एस थ्री निकालना जरूरी है. जो थर्ड टर्म तीसरा पद इक्वल टू एस थ्री माइनस एस टू,
S3 means 3. 3 minus S2, 4 minus 1, third term. This is also unlocked. Third term bhi aagya. Theek hai friends? Now, putting n equal to 9 and 10. Putting 9 and 10. Okay friends, n ke sthan par 9 aur 10 rakhne par. Now what we'll get? Yes, 9. Now simply write down 4 into 9 minus 9 square. That is 36, 9 for the 36 minus 81. What will get? Yes, friends, you are correct. Minus 45. So, yes, 9 you get minus 45. A little bit large question. Okay. Now, we will take putting already wrote here. Putting, no need to write once again. Yes, 10. Yes, 10 equal to 4 into 10 minus 10 square. That is 40 minus 100, 40 minus 100, that is minus 60. Okay, yes, 10 also got. Okay, now they asked 10th term. 10th term equal to yes, 10 minus, it's a very easy question. Yes, 10, what we got? Yes, 10 minus 60 humko mila hai, minus yes, 9 minus 45. See here, it's a very danger zone. Yahan par bhul jate hain maximum students. Minus 60 minus minus plus 45. 60 plus 45, that is minus 15. Now 10th term you got. Okay friends, this is 10th term. Now they asked nth term, Sn minus 1. Okay, we know Sn. Sn equal to this one, 4n minus n square, and we will calculate Sn minus 1. In place of n, you write 4 into n minus 1 minus n minus 1 the whole square. 4 into n, 4n minus 4. Okay friends, and here minus n square bracket minus 2n plus 1. Clear? 4n minus 4 minus n square plus 2n minus 1. Okay? Now here minus n square plus 6n minus 5. Now nth term. Nth term, Sn minus Sn minus 1. Sn minus Sn minus 1. That is, Sn means 4n minus n square minus bracket, this one Sn minus 1 here. Okay. Now, minus n square plus 6n minus 5. Okay, friends. Now, simply calculate here, 4n minus n square minus into minus. That is plus n square minus 6n plus 5. Now n square cancel, that is 5 minus 2n. This is required answer of nth term. So simply you see once again here, see the question. What is given here? Given Sn equal to 4n minus n square, and there are lot of questions. 6 questions are there. S1 they asked, S2 pucha hai, second term, dusra pad nikalne ke liye, third term, tisra pad nikalne bole, 10th term, dasma pad nikalne bole, nth term, nva pad nikalne bole. Now we know that, hum jante hain, Sn equal to 4n minus n square. Putting n equal to 1, see properly, once again, in place of n, we'll put n, matlab n ke sthan par hum 1 rakhe hain. So simply n ka jagah 1 aa gaya aur isko solve karke equal to 3. Usi tarah s1 3 mil gaya hum logo, iska answer mil gaya. Tick kar dijiye.
ओके। फिर इसी तरह पुटिंग एन इक्वल टू टू, हिंदी में क्या लिखेंगे, एन इक्वल टू टू रखने पर एन के जगह में टू रख दिया, फोर टू जा एट, माइनस फोर, एट माइनस फोर फोर, एस टू भी मिल गया, ये भी अनलॉक हो गया, इसको भी हम लोग सॉल्व कर दिया, एस टू मिल गया। फिर इसके बाद दूसरा पद, सेकेंड टर्म, सेकेंड टर्म एस टू माइनस एस वन लेंगे हम लोग, सम ऑफ टू टर्म्स माइनस वन टर्म, फर्स्ट टर्म फोर माइनस थ्री दैट इज वन, दूसरा पद मिल गया है आंसर। पुटिंग एन इक्वल टू थ्री, एन इक्वल टू थ्री रखने पर यस थ्री, फोर थ्री माइनस दिस इज ओके। नाउ सेकेंड टर्म, थर्ड टर्म एस थ्री माइनस एस टू, थ्री माइनस फोर दैट इज माइनस वन, थर्ड टर्म मिल गया एस थ्री निकालने के बाद। उसी तरह अभी हम लोग क्या पुटिंग एन इक्वल टू नाइन एंड टेन, नाइन भी रखना है और टेन भी रखना है क्योंकि लास्ट टेंथ टर्म एस टेन माइनस एस नाइन, तो यहाँ पर एस टेन माइनस एस नाइन के लिए नाइन रखें, नाइन का वैल्यू निकला, एस टेन में एन का जगह टेन रखें तो एस टेन मिल गया। फिर ये दोनों को वैल्यू को यहाँ पर टेंथ टर्म में एस टेन माइनस एस नाइन, देखिए ये दोनों को माइनस किया यहाँ पर टेंथ टर्म मिल गया, ये भी आ गया आंसर ठीक है। नाउ वी गॉट दिस ऑल्सो। एंथ टर्म के लिए थोड़ा ये दिस इज द थ्योरेटिकल क्वेश्चन, थ्योरेटिकल है, दिस इज एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट, तो जनरलाइजेशन किया यहाँ पर एस एन इक्वल टू फोर एन माइनस एन स्क्वायर, यह हम लोग मालूम है फॉर्मूला, एस एन माइनस वन इन प्लेस ऑफ एन वी पुट एन माइनस वन, एन माइनस वन द होल स्क्वायर, देखिए एन के जगह में एन माइनस वन रखा हुआ है, फिर यहाँ पर एन माइनस वन का होल स्क्वायर खोल दिया ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर का फॉर्मूला से, फिर इसको सॉल्व किया हम लोग यहाँ मिल गया एस एन माइनस वन। फिर इसको nth टर्म मीन्स एस एन माइनस एस एन माइनस एस एन माइनस वन, तो यहाँ पर सॉल्व करने पर फाइव माइनस टू एन मिल गया। सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इट मे बी कम इन फोर मार्क्स ओके, प्रिपेयर प्रॉपरली, प्रैक्टिस कर लीजिए आप लोग, बहुत अच्छा हो जाएगा ओके। यस फ्रेंड्स, लेट अस मूव टुवर्ड्स 14, क्वेश्चन नंबर 14, दिस इज लास्ट क्वेश्चन ऑफ अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, यहीं तक जो है आपका एग्जाम में आएगा, इसका जो आगे क्वेश्चन है वो एग्जाम में नहीं आएगा नया सिलेबस के हिसाब से। तो क्वेश्चन नंबर 14 लास्ट क्वेश्चन ओके। नाउ लेट अस रीड इन इंग्लिश, फाइंड द सम ऑफ द ऑड नंबर्स बिटवीन 0 एंड 50, हिंदी में 0 और 50 के बीच की विषम संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। डियर फ्रेंड्स, इट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ओके। तो इस क्वेश्चन को घुमा के फिर भी कहीं तरह के दे सकते हैं, लेकिन इसको अगर समझ जाएगा बाकी क्वेश्चन भी कर लेंगे। नाउ लेट अस डू, गिवन व्हाट इज गिवन हियर, व्हाट इज गिवन हियर, द ऑड नंबर्स बिटवीन 0 एंड 50, द ऑड नंबर्स, बिटवीन 0 एंड 50, 0 और 50 के बीच विषम संख्याएं, विषम संख्याएं क्या होता है, ये दोनों के बीच में 1 3 5 डॉट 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 4 9 ओके, ये सभी संख्याएं ये दोनों नंबर्स के बीच में हैं, दिस आर द नंबर्स लाइज बिटवीन 0 एंड 15, ऑड नंबर्स ओके, दिस आर द ऑड नंबर्स। नाउ वी नो दैट दिस इज द एपी, दिस इज द एपी 1, 3, 5, बिकॉज दिस आर द ऑड नंबर्स एंड ऑड नंबर्स ऑलवेज फॉर्म्स एन एपी, सभी विषम संख्याएं जो है समांतर श्रेणी बनाती है, इसलिए इसको ले लिया है एपी के रूप में। नाउ हियर, हियर यहां ए इक्वल टू वन एंड डी इक्वल टू, डी इक्वल टू थ्री माइनस वन और फाइव माइनस थ्री, यू कैन टेक थ्री माइनस वन इक्वल टू टू एंड ऑल्सो गिवन ए एन, ए एन इक्वल टू 49, दिस इज लास्ट टर्म और एंथ टर्म ओके। तो व्हाट वी नो दैट, व्हाट वी नो दैट ए एन इक्वल टू 49, व्हाट वी नो दैट ए एन इक्वल टू 49, एन मीन्स ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी इक्वल टू 49 ठीक है फ्रेंड्स, इट्स वेरी इजी, आप रख दीजिए ए के जगह वन, एन मीन्स वी डोंट नो एन, डी टू इक्वल टू 49, नाउ टू एन माइनस टू
इक्वल टू 49 माइनस 1, सी हियर, नाउ 2n माइनस 2 इक्वल टू 48, 2n इक्वल टू 48 प्लस 2, ट्रांसफर कर दीजिए, n इक्वल टू 50, नाउ n इक्वल टू 50 बाय 2, n इक्वल टू 25, ओके फ्रेंड्स, n मिल गया, नाउ वी सिंपली पुट, वी नो दैट Sn इक्वल टू व्हाट द फॉर्मूला, इफ द लास्ट टर्म्स इज गिवन, n बाय 2 a प्लस l और an, सिंपली यू कैन राइट 25 बाय 2, a मींस व्हाट इज a here, 1 प्लस l 49, ओके, नाउ 25 बाय 2, यस, इनटू 50, दैट इज 25 इनटू 202, 225 जा 50, दैट इज 25, 625, ओके, यस, n, ओके फ्रेंड्स, दे आस्क दिस वन, दिस इज द आंसर, दे आस्क विषम संख्याओं का इस बीच में जो जितना भी विषम संख्याएं हैं 0 और 50 के बीच में उनका योग जो है आप निकालने बोला, दिस इज द क्वेश्चन, तो हैंस विल राइट हैंस, अतः जो भी पूछा है वो लिख दीजिए, ठीक है फ्रेंड्स, तो हम एक बार और क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं और इसको और एक बार रिवाइज कर लेते हैं, लेट अस रिवाइज, व्हाट इज गिवन हियर, द ऑड नंबर्स बिटवीन 0 एंड 50, ओके 1, 3, 5, 7, 0 और 50 के बीच में जो है कितने विषम संख्याएं सब लिख दिए हम लोग, 1, 3, 5, 49, और क्योंकि विषम संख्याएं हैं ये समांतर श्रेणी बनाते हैं, ड्यू टू ऑड नंबर्स दे फॉर्म एपी, ओके एपी हियर, वी टेक हियर एपी, इन फ्रॉम एपी ए इक्वल टू 1, डी इक्वल 3 माइनस 1, 2, ए एन इज ऑल्सो गिवन, ए एन इक्वल टू 49, ए एन के अंदर में एन छुपा हुआ है, ठीक है, एन का वैल्यू यहां से हम लोग निकाल दिए, नाउ पुट द वैल्यूज इन एस एन, एन बाई 2, ओके, नाउ 25 बाई 2 आफ्टर कैलकुलेशन 625 यू गॉट, तो इट्स वेरी इजी, हैंस आप लिख लीजिए लास्ट में, ओके फ्रेंड्स, आपको समझ में आया होगा, थैंक यू, ओके आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो ये चैप्टर हम लोग का लगभग यहाँ पर खत्म हो गया है, हम आगे में जो है ट्राइंगल चैप्टर जो है हम लोग लेंगे, ठीक है, यस फ्रेंड्स, आई हैव गिवन सम क्वेश्चंस फॉर योर होमवर्क, प्लीज डू केयरफुली, हियर दिस आर योर स्क्रीन, ठीक है, हम कुछ होमवर्क में दिया हुआ है क्वेश्चंस, वो आप लोग जरूर कीजिएगा, ओके फ्रेंड्स, वी कंप्लीटेड एपी, हमने समांतर श्रेणी जो है अभी हम लोग समाप्त किया है, नेक्स्ट आई विल टेक द चैप्टर ट्राइंगल्स, ओके, हम अगले जो है चैप्टर में जो है हम त्रिभुज लेंगे उसमें हम लोग तैयारी करेंगे, ओके फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर योर सिंसियरली वॉचिंग, एंड टिल देन स्टे होम स्टे सेफ।